ओहो, जी अस्सलाम वालेकुम। आपको मैंने कहा था रिफ्रेशमेंट लेके आइएगा, आज लड़की वाले आने वाले हैं, आप भूल गए, याद रखिएगा। क्या अच्छा ठीक है। ये पंखा क्यों चल रहा? पापा ये सुबह से बंद पड़ा है। चलो जरा फ्रेश हो जाता हूँ। पानी नहीं आ रहा। पापा को नल खराब हो गया तो पानी सुबह से नहीं आ रहा। अरे आधे घंटे का काम है, फिल्टर बुला के साफ करवा दो ना, मेहमान वैसे वाली भी आने वाला है। सही है, ठीक है, मैं बुला अच्छा एक काम करो, जाते वक्त है ना वो नंबर को और रजिस्ट्रेशन लेके आना। ठीक है, वाली काम करता हूँ, मैं आ जाएगा। आधा घर से पेप खराब हो गए, सुबह से पानी नहीं आ रहा। चलो तो मैं आ रहा हूँ, मैं आता हूँ। आधा घर पे पेंट करना है तो आप जरा घर पे आके पेंट करा दीजिए रूम। सही है कि जल्दी। अस्सलाम वालेकुम आधा। सर वालेकुम अस्सलाम। आधा घर पे दरवाजा खराब हो गया, उसको ठीक करने के लिए आ जाएगा। सर कोई मसला नहीं है, मैं 15-20 मिनट तक आता हूँ। 5 hours later. अच्छा चलो मैं आपको भेजता हूँ बाद में। सर आधा घंटे में आने वाले हैं, कहाँ है रह गए तुम इसके अंदर यार? ये इस हालात में बिठाऊंगा मैं इनको? सही है ना, पंखा सही है ना, पानी आ रहा है, क्या करेंगे? वो आने वाले हैं, इसको तो कुछ पता ही नहीं है। आर्टिसन बना रहा है अब आपकी ज़िंदगी आसान। अब आर्टिसन की वेबसाइट से बुलाएं सर्टिफाइड और ट्रेंड प्लम्बर, पेंटर, इलेक्ट्रिशियन और किसी भी किस्म की होम मेंटेनेंस सर्विस के लिए हैंडीमैन, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। और हो जाएं आज़ाद लोकल दुकानदारों की चिक चिक से। आर्टिशियन से ही बंदे तो बुलाओ ना, काम करें। ये बस बुला लिया। ये तो आर्टिशियन का कमाल है। और ये अब आए हैं कि जब शादी भी हो गई। तो अभी विज़िट करें हमारी वेबसाइट www.artisan.getngoyment.net और किसी भी किस्म की होम मेंटेनेंस सर्विस बुक करने के बाद पाएं 20% तक का डिस्काउंट 1 मार्च तक।